अरे आ गए आप लोग, बस आपका इंतजार था। हाँ दोस्तों, आपने सही सुना। मेरे मोबाइल में मैंने अभी लगाई है आईफोन की रिंगटोन अपने एंड्रॉइड मोबाइल में। तो जैसा कि आपको पता है कि सभी लोग एंड्रॉइड मोबाइल यूज़ करते हैं ज़्यादातर लोग, तो दोस्तों उनके मन में भी ख्वाहिश रहती है कि आईफोन के बारे में। लेकिन दोस्तों आईफोन तो खरीद नहीं पाते, तो क्योंकि आपको पता है कि लेटेस्ट जो आईफोन आए कितने महंगे आए हैं। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि एंड्रॉइड मोबाइल में आप अपने एंड्रॉइड मोबाइल में आईफोन की रिंगटोन कैसे सेट कर सकते हो और उनको कैसे डाउनलोड कर पाओगे। बहुत ही रिंगटोन मिलेंगी, सैकड़ों रिंगटोन मिलेंगे। ऐसी कोई बात नहीं कि आपको एक आध रिंगटोन मिले। हाँ दोस्तों, आईफोन की रिंगटोन सेट करो अपने मोबाइल में और सब लोग देखते रह जाएंगे। दोस्तों मैं रामकृष्ण कुमार और आप देख रहे हैं आर के लर्निंग पॉइंट यूट्यूब चैनल। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले वीडियो के नीचे लाल सब्सक्राइब बटन को दबा के इस घंटी को दबा दो ताकि आप हमारी वीडियो सबसे पहले देख पाएं। तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं कि आप अपने मोबाइल में आईफोन की रिंगटोन डाउनलोड कर सकते हो और उन्हें आसान तरीके से सेट कर पाओगे डिफ़ॉल्ट रिंगटोन के तौर पे किसी भी पर्सनल नंबर। तो सबसे पहले क्या करना है, जैसे कि आप मेरी अभी वीडियोस चल रही है तो आप मेरी वीडियोस देख रहे हो, तो सिंपली आपको क्या करना है, जैसे वीडियो चल रही है तो वीडियो के आपको यहाँ पे छोटा सा निशान दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे सिंपली चले जाना है, आपको मिल जाएगी एप्लीकेशन डाउनलोड लिंक। इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने मेरी जो दोस्तों मैंने वेबसाइट बनाई है वो वेबसाइट आपके सामने सिंपली ओपन हो जाएगी। ओपन होने के बाद सिंपली आपको नीचे स्लाइड करके जाना है। स्लाइड करने जाने के बाद आपको नीचे एक ब्लैक कलर में डाउनलोड लिखा मिल जाएगा। ब्लैक कलर में क्या लिखा मिल जाएगा, डाउनलोड। तो उसको डाउनलोड पे आपको क्लिक करना। देखिए दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है ये डाउनलोड, तो आपको सिंपली इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने वो गूगल प्ले स्टोर एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा और वहाँ पे आप उस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर पाओगे। सिंपली इंस्टॉल करने का देखिए दोस्तों मैंने इंस्टॉल करके रखा हुआ है, मैंने ओपन कर लिया है आईफोन एक्स रिंगटोन। देखिए दोस्तों सिंपली ये एप्लीकेशन जो है ओपन हो रही है बहुत ही आराम से। देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको रिंगटोन मिल जाती है 1 2 3 4 5 6 7 8 50 ऐसे तक बहुत मिल जाएंगे। देखिए दोस्तों यहाँ पे क्लिक करो तो रिंगटोन प्ले हो जाएंगे यहाँ से। देखिए दोस्तों मैं आपको प्ले करके बता देता हूँ। दोस्तों नीचे आपको SMS रिंगटोन भी मिल जाती है नोटिफिकेशन का सेट करने के लिए। तो चलिए दोस्तों यहाँ से मैं बैक कर लेता हूँ। बैक करने के बाद आपको यहाँ पे मैं एक सेट करके बता देता हूँ रिंगटोन कोई भी। अगर इसी को सेट करें, सेटिंग वाले आइकन पर क्लिक करोगे। सेटिंग वाले आइकन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन जो ओपन हो जाएंगे। तो आपको डायरेक्ट रिंगटोन पे डिफ़ॉल्ट रिंगटोन पे क्लिक करो तो आपकी जो है सभी के लिए डिफ़ॉल्ट रिंगटोन सेट हो जाएगी। नोटिफिकेशन साउंड के लिए तो नोटिफिकेशन आता है उसके लिए सेट हो जाएगी। यदि आप कॉन्टैक्ट से पर्सनली सेट करना चाहते हो किसी भी नंबर तो कॉन्टैक्ट्स पर क्लिक करो और यहाँ से कोई भी नंबर चूज कर लो, उसी पर ये रिंगटोन सेट हो जाएगी। और अलार्म के लिए आप यहाँ से सेट कर सकते हो दोस्तों। इसी तरह से आप आईफोन की रिंगटोन को सिंपली अपने मोबाइल में नोटिफिकेशन के लिए डायरेक्ट किसी के जरिए सेट कर सकते हो। वीडियो अच्छा आ तो वीडियो को लाइक कर दो, दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लो ऐसी मजेदार टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। थैंक यू फ्रेंड्स, बाय बाय।